दो किस्म की बीमारियां हैं एक कहलाती हैं एक्यूट और एक क्रॉनिक और एक तीसरी किस्म है जो इन दो के दरमियान भी है एक्यूट बीमारी वो है जो आई और चली गई और मुस्तिल छोड़ गई मरीज को और मजमू बीमारी वो है जो आकर ठहर गई और जिसम को जिंदगी के साथ या पूरी जिंदगी साथ रही या एक लंबा अरसा तक साथ रही और एक है जो इसको इन दोनों के दरमियान मैं बैन बैन की बीमारियां हैं जी सब इस सब क्रॉनिक और सब एक्यूट आई थॉट इट बी मोर ऑन द साइड ऑन वेरी वेरी लॉन्ग फॉर ठीक है <laughs> <Take> वरना वो क्रॉनिक या सब क्रॉनिक। तो ऐसी बीमारियां जो दोनों के दरमियान है अंग्रेजी में उनको कहते हैं सब एक्यूट डॉक्टरी इस में कहा जाता है लेकिन बाद हैं जो सब क्रॉनिक ज़्यादा मुनासिब होकर कहें उनको ज़्यादा क्रॉनिक की तरफ मायल होती हैं अब इसमें हमें समझता एपि एपिलेप्सी है ये क्रॉनिक है और बास किस्म के पागलपन है क्रॉनिक हैं आर्टेरसक्लोसिस यानी खून की नालियों का रफ्तार रफ्त हो जाना ये क्रॉनिक कहलाएगा रोमटिज़म जिसम की दर्दें ये क्रॉनिक कहलाती हैं और और भी ऐसी बहुत सी हैं जो इनमें में क्रॉनिक में और एक्यूट में एक फ़र्क तो ये है कि क्रॉनिक आहस्ता आहिस्ता पैदा होती है और जिसम के आसाप पर या खुलियों पर या खून में या उजलात में तब्दीलियाँ पैदा करती है बज दफ़ा तब्दीलियाँ पैदा पहले से आस्ता-आस्ता हो रही हैं उनके नतीजे में बीमारी नजर आती है तो काफ़ी देर के बाद पता चलता है बाद दफ़ा बीमारी की नौीयत ऐसी है कि वो तब्दीलियाँ पैदा करती है मसलियास है ज़्यादी बहुत सी क्रॉनिक बीमारियाँ पैदा कर सकती है मसलन यही जो हम आर्टीरिक्लोरिसक्लोरिसिस की बात कर रहे थे ज्यादस के नतीजे में ये पैदा हो सकता है गुर्दे की क्रॉनिक बीमारियाँ नेफ्राइटिस वगैरह ये इसके नतीजे में डायबिटीज़ के नतीजे में ज्यादस के नतीजे में पैदा हो सकती है दिल की बीमारियाँ ज्यादस के नतीजे में पैदा हो सकती हैं और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका ज़्यादात से ताल्लुक है मगर ज़्यादस उनके नतीजे में नहीं बल्कि वो ज्यादीतस के, के नतीजे में पैदा होती हैं और बाज बीमारियाँ क्रॉनिक हैं जो दरअसल इलामते हैं बीमारियों की वो क्रॉनिक बीमारियों के नतीजे में पैदा होती हैं और क्रॉनिक बीमारियाँ दिखाई देती हैं मसल ऑटीडियोसिकोस यानी खून की रगों का तंग हो जाना और शुगर जाना या उनके अंदर कोई ऐसी मादा जम जाना जिससे खून पूरी तरह न पहुंचे, उससे बार दफ़ा बहुत क्रॉनिक बीमारियां पैदा हो जाती हैं मसलन टांगों में से जान निकलनी शुरू हो गई टांगें सुखड़नी शुरू हो गई या दाश्त का चला जाना वहाँ असल में चेंजेस जो पहले हुए हैं वो बीमारियाँ पैदा कर रहे हैं और चेंजेस खुद किस वजह से पैदा हुए हम उसके मतलब कुछ नहीं कह सकते क्योंकि वो तब्दीलियां कई वजूहत से पैदा हो सकती हैं एक मैंने ज्यादस का नाम लिया है ज्यादस के नतीजे में आर्टीरियोसरोसिस पैदा हो सकता है लेकिन इसके अलावा बग़ैर ज्यातस के बाल लोग जो गज़ा में एहतियात नहीं करते बहुत ज़्यादा चर्बियाँ खाते हैं या गोश्त बहुत खाते हैं उनको ब्लड प्रेशर बहुत हाई रहता है उस जिस नस्बत से खाते हैं उस नस्बत से एक्सरसाइज नहीं करते ऐसे जो लोग हैं उनको दो तरह की बीमारियां लाग हो जाती हैं एक है जिस्मानी फरबही और मोटापा उनकी जो एक्स्ट्रा एनर्जी है वो सारी ऐसी फैट्स में तब्दील होती है जो उनके जिस्म का हजम बढ़ाती रहती हैं बाज़ सूरतों में अगर जिगर में कोई नक्श हो तो वही फैट जो ज़्यादा हो रही है उससे फिर कोलेस्ट्रॉल बनते हैं और कोलेस्ट्रॉल का कंट्रोल जिगर से उठ जाता है और वो बजाय के सिर्फ सिर्फ चर्बी में बन के नहीं बैठती बल्कि खून की नालियों में वो कोलेस्ट्रॉल बन के जमती हैं अब कोलेस्ट्रॉल की बहुत सी किस्में हैं मगर जो लो डेंसिटी लिपिड्स हैं एलडीएल डी कहलाते हैं वो हैं असल ख़तरनाक वो जिसम की जो नालियाँ नहीं खून की नालियाँ उनके पर्दों से आर पार निकल सकते हैं और वो उसमें जमना शुरू हो जाते हैं और उसके सारी जिसम को कख्त कर देते हैं और फिर अंदर उनके ऊपर खून के प्लेट प्लेटलेट्स वगैरह जमा हो हो के वहाँ वो क्लॉट्स बनाने लग जाते हैं और वो फिर आता आस्ता नालियों को तंग करता है जो हार्ट अटैक आपने सुना हुआ है अक्सर और ये एक एक नाली का हुआ दो का या चार का इनका इस क्लेस्टल से ताल्लुक है तो क्रॉनिक बीमारियाँ इसी के नतीजे में वो दिमाग की रगें अगर तंग हो जाए तो आर्टीरियरसिस हो जाएगा बस इस बात को आप याद रखें कि बीमारियां मिलती जुलती बीमारियां भी हों उनकी वजूहत एक नहीं हो सकती एम मुमकिन है कि 10 या 20 वजूहत हों